आज मेरी बेस्ट फ्रेंड स्कूल नहीं आई है क्या? नहीं, वो देख, वो दीपाली के साथ बैठी है। सोनाली, तू मेरे पास क्यों नहीं बैठी है आज? अरे यार, वो मैम हम दोनों को अलग कर देती है ना। अच्छा ठीक है, जैसे मैम जाएगी तो मेरे पास आ जाएगी ना? हाँ हाँ, मैं आ जाऊंगी। ठीक है। ओए ईशा, हाँ? तेरी मम्मी ने तेरे को कल मारा था ये क्या? बात तुम्हें किसने बताई? तेरी बेस्ट फ्रेंड पूरी क्लास में सबको बताती फिर रही है कि तेरे को तेरी मम्मी से मार पड़ी थी कल, और तू बहुत रो रही थी। भाई कैसी बेस्ट फ्रेंड है तेरी, तेरी सारी राज खोल ये रही है बात तो तेरे से मैंने अलग सिर्फ और होते ही। सिर्फ सोनाली को बता रखी थी, उसने सबको क्यों बताई क्लास में? उसको ये भी पता है कि कल मैं बहुत रोई भी थी इस बात से। अब तो लंच पीरियड हो गया, इसके फेवरेट आलू के पराठे लाई हूँ मैं, इसको बताती हूँ। सोनाली, लंच पीरियड हो गया, आजा, तेरे फेवरेट आलू के पराठे लाई हूँ। हाँ तो मैं क्या करूँ यार, मेरे को नहीं यार। लंच पीरियड में तो मैम कुछ नहीं कहती है सोनाली। मेरे को वैसे भी नहीं आना, मैम की कोई बात नहीं है, मुझे तेरे साथ नहीं रहना। आज के बाद से तू और मैं दोस्त नहीं आई, बट समझ, मुझे तेरे साथ अच्छा नहीं लगता। भाई तुम तो बेस्ट फ्रेंड्स थे ना, साथ बैठते थे। हाँ यार, तुम तो पूरे टाइम साथ रहते थे। ये ऐसे क्यों बोल रही है, धोखा दे दिया इसने तेरे को।